दोस्तों नमस्कार। मैं सुशील कुमार। खांसी। आज हम आपको खांसी के कुछ घरेलू उपचार बताएंगे। खांसी एक ऐसी बीमारी है जो अच्छे खांसे मनुष्य को तोड़ देती है। दोस्तों, खांसी में आदमी इतना अधिक परेशान हो जाता है जिससे उसे बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। कभी कभी ये खांसी बहुत इलाज करने के बाद में भी नहीं जाती है। आइए हम इसी खांसी को लेकर कुछ घरेलू उपचार बताएंगे जिनको करने से आपको राहत मिल सकती है। तो पहला उपाय ये है कि मुलहठी, कत्था और गोंद बबूल प्रत्येक 10 ग्राम लेकर कूटकर पीसकर कपड़े में छान लें। अदरक के रस में 2-3 घंटे घोटकर चने के बराबर गोलियां बना लें और एक एक गोली को चूसते रहें। खांसी के लिए अत्यंत लाभदायक है। दूसरा उपाय ये है कि 10-15 तुलसी के पत्ते और 8-10 काली मिर्च की चाय बनाकर पीने से खांसी, जुकाम व बुखार ठीक हो जाता है। तीसरा उपाय ये है कि आंवले के छिकले को सुखाकर चूर्ण बनाकर और बराबर मिश्री मिला लें। 6 ग्राम सुबह ताज़ा पानी से खाएं। पुरानी से पुरानी खांसी ठीक हो जाएगी। और चौथा उपाय ये है कि मुलहट्ठी, काली मिर्च 10-10 ग्राम भूनकर पीस लें और 30 ग्राम पुराने गुड़ में मिला लें। मटर जितनी गोलियां बनाकर ताजे पानी के साथ सेवन करें। खांसी जड़ से समाप्त हो जाएगी। और पांचवा उपाय ये है कि अदरक का रस व शहद 10-10 ग्राम बराबर मिलाकर गर्म करके चाटने से खांसी ठीक हो जाती है। तो ये थे खांसी के कुछ घरेलू उपचार। ये उपचार को करिए अगर आपको, मगर इसका मतलब ये नहीं है कि आप डॉक्टर से इलाज करवाना बंद कर दीजिए। इलाज भी करवाते रहिए और ये उपाय भी करके देखें। इससे आपकी खांसी में काफ़ी राहत मिलेगी। दोस्तों, ये थी खांसी के कुछ घरेलू उपचार। मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और बीमारी के उपाय को लेकर। तब तक दोस्तों नमस्कार। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब